हेलो हाय एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं चाय। ये लेमन ग्रास है जिसको हम जराकुश भी कहते हैं, और इसको हम काट लेंगे थोड़े से, इसको हम चाय में डालेंगे। ये हमने 2 कप दूध ले लिया, इसको गर्म कर लेंगे। फिर इसमें हम ये शक्कर डालेंगे, आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है शुगर। और ये हमने चाय पत्ती ले ली है, ये ताज़ा चाय पत्ती है, आप कोई भी चाय पत्ती जो यूज़ करते हो वो उसमें डाल दीजिए। 1 अदरक का टुकड़ा ले लिया, और ये हमने ज़रा कुछ जो तोड़ के लाए हैं इसको बीच से कट कर लेंगे। फिर हम दूध में डाल देंगे बॉईल होने के लिए। इसको आप काट के डालिए चाहे ऐसे ही डालिए। ये नज़ला ज़ुकाम बुखार उसमें बहुत फ़ायदा करता है, जराकुश बहुत फ़ायदा करती है। इसको जराकुश भी कहते हैं और लेमन ग्रास भी कहते हैं। और आप क्या कहते हैं ये हमें कमेंट में बताइएगा। और इस तरह से ये इसकी चाय बनाएंगे। आज हमने 1 इंच का अदरक का टुकड़ा लिया था, उसको हम कूच लेंगे। आप कद्दूकश भी डाल सकते हैं, लेकिन कूचने से ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। अब ये देख सकते हैं हमने इसको दूध में डाल दिया, ये बॉईल होगा। फिर इसमें हम चाय पत्ती, शक्कर और अदरक डालेंगे। और आप देख सकते हैं दूध में बॉईल आने लगा। अब इसमें हम अदरक डाल देंगे। अदरक में मैं थोड़ा सा पानी डाल के मिक्स करके डाला है। अब हम इसमें शक्कर और चाय पत्ती डाल देंगे। एक बॉईल आ जाएगा, गैस की फ्लेम को हम लो कर देंगे। धीरे धीरे बॉईल होकर जो चाय बनेगी वो बहुत टेस्टी बनती है। गैस के फ्लेम को हमने लो कर दिया है। इस तरह से हम इसको एक बार चला देंगे। चाय पत्ती जो ऊपर आ जाती है वो जो इसको मिक्स कर देंगे। ये आप देख सकते हैं अच्छा सा कलर आ रहा है चाय में। गैस के फ्लेम को हमने लो रखा है। धीरे धीरे आप 2-3 मिनट इसको इस तरह से धीरे धीरे पकने देंगे तो बहुत अच्छा इसका टेस्ट भी होता है और कलर भी बहुत अच्छा आता है। ये चाय बन के रेडी हो गई पक के। अब इसको हम छान लेते हैं। ये हमने चाय छान दी है, मज़ेदार सी चाय रेडी हो गई है। आप भी हमारी रेसिपी ट्राई कीजिए, आप लेमन ग्रास की चाय एंजॉय कीजिए। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।